મામલે પોલીસે નવ જેટલા લોકોની ધરપકડ કરી હત્યાનો ગુનો નોંધી તપાસ શરૂ કરી છે વેસુના આગમ શોપિંગ સેન્ટરની સામે વેસ્ટ વેસ્ટફિલ્ડ કોમ્પ્લેક્સમાં મહિલાની છેડતી કરનાર 39 વર્ષીય કાપડ વેપારી સાગર સોનલ નેવાતિયાને કંટ્રોલ રૂમના કોલના આધારે વેસુ પોલીસની પીસીઆર પોલીસ સ્ટેશન લઈ આવી હતી જ્યાં આ સાગરની પૂછપરછ ચાલી રહી હતી ત્યારે છાતીમાં દુખાવો આની ફરિયાદ કરી પાણી માંગ્યો હતો જેથી પોલીસે પાણી આપ્યું હતું પરંતુ પાણી પીધા બાદ બાકડા પર સુવા જતાં બેભાન થઈ ગયો હતો જેને સારવાર માટે નવી સિવિલ હોસ્પિટલ ખાતે

તેજ ચકાસવાનું શરૂ કર્યું છે જેમાં મહિલાની છેડતી કરનાર વેપારી સાગરને એકત્ર થયેલા ટોળાએ બેરહમી પૂર્વક માર માર્યો હતો અને તેના કપડા પણ ફાટી ગયા હતા ટોળાએ માર માર્યા બાદ સાગર કોમ્પ્લેક્ષમાંથી બહાર નીકળી રસ્તા ઉપર ચાલ્યો ગયો હતો પરંતુ ત્યાંથી પણ પરત લઈ આવી બીજી વખત પણ માર માર્યો હતો वेसू मार, मार नौ विरुद्ध मारना गुना सोलह मार्च को वेसू पुलिस स्टेशन एरिया में आगम शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के पास में वेस्ट फील्ड कॉम्प्लेक्स है वहाँ पे फर्स्ट फ्लोर पे एक आदमी लगभग तीस के आसपास की उम्र का था उसको एक व्यक्ति जिसका नाम अमन है उसका स्टेशनरी का शॉप है ग्राउंड फ्लोर पे तो उसने देखा कि एक आदमी कुछ अजीब सी हरकत कर रहा है मास्टर जैसी फर्स्ट फ्लोर पे तो वो उसको ऊपर जाके ढूंढ के लाया तो उससे बच के वो ग्राउंड फ्लोर बेसमेंट में चला गया और बेसमेंट में जब पीछे पीछे अमन गया तो वहाँ पे वो मास्टरबेशन कर रहा था तो अमन का एक और फ्रेंड आके उन दोनों ने उसको थोड़ा मारा पीटा एक झाड़ू से मारता हुआ अमन एक सीसीटीवी में दिख रहा है उसके बाद में उनको उसको वहाँ से भगा दिया थोड़ी देर के बाद में वहाँ पे इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी है वहाँ पे काम करने वाले अनुपम गोयल है वो अपने इंस्टीट्यूट में आया उसको जब इस घटना का पता लगा तो उसने अपने साथियों को भेजा कि जाओ उसको पकड़ के वापस लाओ तो ये लोग उसको करीब वो सौ मीटर दूर चला गया था तो पकड़ के वापस वहाँ पर लेके आए बेसमेंट में लेके गए और दस के आसपास लोगों ने उसको मारा पीटा और उसके बाद में उसको काफ़ी इंजरी हुई तब जो ये इंस्टीट्यूट का अनुपम गोयल है इसके कहने पर राकेश से नाम के लड़के ने सौ नंबर पे कॉल किया वहाँ पे पीसीआर पहुँची और पीसीआर लेके और उसको पुलिस स्टेशन में पहुँची एक बज के पाँच मिनट के ऊपर पुलिस स्टेशन में उसको इन्वेस्टिगेशन रूम में बिठाया गया और जो साथ में मारपीट करने वाले थे उनको भी पुलिस स्टेशन में लाया गया इन सब का नाम लिखा जा रहा था इतने में जो जिसके साथ मारपीट हुई थी आ, उसने फरियाद किया कि मेरे छाती में दर्द हो रहा है और मुझे पानी की ज़रूरत है तो उसको पानी पीने के लिए भेजा और पानी पी के जब वो वापिस आया तो उसने बोला कि छाती का जो दर्द है वो मेरा ज़्यादा बढ़ गया और वो वहीं पे लेट गया लेटने के बाद में वो वहीं पे बेहोश हो गया तो तुरंत 108 पे कॉल करके और 108 सौ बुलाई गई और सिविल हॉस्पिटल में भेजा गया एक बज के मिनट पर सिविल हॉस्पिटल में पहुंचे और एक बज के मिनट पर आफ्टर एग्जामिनेशन डॉक्टर्स ने उसको डेड डिक्लेयर किया इसमें अभी तक इस घटना में एफ दर्ज किया गया है और अभी तक नौ लोगों को जो मारपीट जिन्होंने किया उनको नौ लोगों को अरेस्ट किया गया है ये अमन चंद धीरेन्द्र चंद ठाकुरी राजेश अशोक भाई बोरसे अक्षय कुमार संजय कुमार मंडल अनुपम अशोक भाई गोयल वीर कल्पेश भाई पटेल नितिन भाई भरत भाई वसावा अमर सुरेश भाई मावदिया तुषार भाई विनू भाई गोहिल धर्मेश भाई भरत भाई गोयल इन नौ लोगों को कल शाम को अरेस्ट किया गया है और क्योंकि ये पुलिस की कस्टडी में डेथ हुई थी इसलिए कस्टोडियल डेथ के हिसाब से पूरी जो भी फॉर्मेलिटीज हैं एन एच को इन्फॉर्म करना है सीनियर अधिकारियों को जान करना है उसका प्रॉपर तरीके से पोस्टमार्टम कराना ये सब कार्यवाही की गई है और अभी नौ लोगों को अरेस्ट करके और कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया जाएगा ब्यूरो रिपोर्ट एस ट्वेंटी फोर न्यूज सूरत